Hello students, welcome back. This video is for the students of class 1st subject maths. And in this video our chapter number 2, numbers 1 to 20, and it's our summary lecture number 2. Ye chapter 2 ka summary lecture number 2 hai. First one summary lecture humne previously kar liya hai. So it's our summary lecture number 2. In this video, we are going to be covered 3 topics. First, number line. Second, before, after and between. And third, comparison of numbers. So guys, इस वीडियो में हम 3 topics को cover करेंगे. Number line, before, after and between and comparison of numbers. Students, first one is number line. Number line, what is number line beta? Number line is a horizontal line with numbers marked on it at equal gaps or intervals. So students, what is number line? Number line एक horizontal. Horizontal means sloping line. जो ऐसे होती है ना, लेटी हुई position में, इसको हम बोलते हैं horizontal line. और जैसे स्टैंडिंग पोजीशन में होती है खड़ी हुई, जैसे आप बनाते हैं ना 9 में पहले एक लाइन ड्रॉ करते हैं, उसके बाद 0 बनाते हैं या ओ बनाते हैं, कर्व बनाते हैं, तो दैट इज वर्टिकल लाइन. सो अ नंबर लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन होती है जिसमें इक्वल गैप पर नंबर्स को मेंशन किया जाता है या मार्क किया. नंबर लाइन 0 to 11, इस नंबर लाइन पे हम 0 टू 11 तक नंबर्स रिप्रेजेंट करना सीखेंगे. हाउ टू रिप्रेजेंट. फर्स्ट मार्क शो नंबर 0. एंड बेटा कीप दिस थिंग इन योर माइंड दैट ऑलवेज स्टार्ट नंबर लाइन फ्रॉम 0. 1 से स्टार्ट नहीं करेंगे, ऑलवेज 0 से स्टार्ट करेंगे. ओके, सो दिस मार्क इज फॉर 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. Second topic is before, after, and between. Before, after, and between में से first of all we will take before. हम तीनों को अलग अलग करके सीखेंगे. First of all, we will take before. So students, as you can see on the screen, this is the picture of a rat. So tell me which cartoon character is it? Yes, it's Tom or Jerry. I'm not sure about it because I don't watch cartoon. So you can judge it, it's Tom or Jerry. Maybe it's Jerry. So decide yourself. So it is the picture of a mouse, and this is also a cartoon character. So this picture is before mouse. ये mouse की picture के पहले कौन सी picture है? Yes, this yellow cartoon. Okay students, so before means क्या होता है? पहले. जब कोई भी चीज या कोई भी number किसी number के आगे वाला आपसे पूछा गया हो, that means before. So this picture is before to the picture of mouse. So we do not before like with the spelling B-E-F-O-R-E. Before. Before means pehle. Here is a monkey on the tree. Yes. Hanging on branch. And here is the second monkey who is sitting. So this monkey which is sitting is before to this monkey. Is monkey ke pehle kaun se wala monkey hai? This one. Okay, jo monkey branch ke saath latka hua hai, uske pehle kaun sa monkey hai? Jo monkey baitha hua hai. So it's before. B-E-F-O-R-E. Before means पहले. Before means students पहले. तो जब आपसे पूछा जाए कि before
तो आप बताएंगे पहले वन नंबर या पहले वाली थिंग. सो टेक दिस वन विथ नंबर्स. इट्स फाइव एंड बिफोर फाइव विच नंबर कम्स? फोर. यू कैन डू इट वेरी इजिली बाय काउंटिंग. काउंट विद मी. वन टू थ्री फोर फाइव. सो स्टूडेंट्स, फाइव से जस्ट पहले कौन सा नंबर आया था जब आपने काउंटिंग की है? तो यस, इट्स फोर. सो बिफोर में स्टूडेंट्स हमें ऑलवेज जस्ट पहले वाला नंबर लिखना है. मीन्स जो नंबर पूछा गया है उसके बिल्कुल पहले वाला नंबर लिखना है. ओके, सो दैट इज कॉल्ड बिफोर. दैट इज कॉल्ड बिफोर. बिफोर मीन्स पहले. हियर इज द नंबर 1717. सो 17 के पहले कौन सा नंबर होता है स्टूडेंट्स? हम 11 से काउंट करना स्टार्ट करेंगे. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. सो 17 के जस्ट पहले, बिल्कुल पहले कौन सा नंबर होता है स्टूडेंट्स? यस, 1616. 1616. टेक वन मोर एग्जाम्पल. यस, इट्स 1313. 1313. सो 13 के पहले कौन सा नंबर होता है स्टूडेंट्स? काउंट 11, 12, 13. तो 13 के जस्ट पहले कौन सा नंबर हुआ? 12. 1, 2, 12. यस, इट्स राइट. 1, 2, 12. सो द नेक्स्ट टॉपिक इज आफ्टर. इट इज सब टॉपिक. सो द नेक्स्ट वन इज आफ्टर. AFTER. आफ्टर. आफ्टर मीन्स बाद में. सो जो नंबर काउंटिंग करने में पर्टिकुलर नंबर के बाद में मीन्स उससे नेक्स्ट होगा, आप उस नंबर को वहां पे राइट करेंगे. आफ्टर मीन्स होता है स्टूडेंट्स बाद में. सो जो नंबर अगला होगा, जो नंबर नेक्स्ट नंबर पे आएगा वो आफ्टर. हियर इज द पिक्चर ऑफ कार्टून कैरेक्टर एंड इसके अब जो नेक्स्ट होगी दैट इज आफ्टर. इसके पहले आपने क्या था? बिफोर. बिफोर मीन्स होता था पहले. अब ये है हमारा आफ्टर. तो आफ्टर मीन्स होता है स्टूडेंट्स की बाद में. यस, सो हियर इज द पिक्चर ऑफ माउस. ओके, सो दिस इज कार्टून कैरेक्टर. कार्टून कैरेक्टर के बाद इनकी, कार्टून कैरेक्टर के आफ्टर माउस. AFTER आफ्टर. हियर इज द कार्टून कैरेक्टर. कार्टून कैरेक्टर के आफ्टर में दिस वन मंकी. सिटिंग मंकी. इट्स पोजिशन इज सिटिंग एंड सिटिंग मंकी के आफ्टर द मंकी विच इज क्लाइमिंग ऑन द ट्री ऑन द ब्रांच. इस वाले मंकी के बाद में कौन सा मंकी है? जो मंकी शरारत कर रहा है. शरारत कर रहा है ना ये? यस, ये अच्छे बच्चे की तरह नहीं बैठे है ना, शरारत कर रहा है. दिस इज आफ्टर. AFTER आफ्टर. नेक्स्ट, सो वी विल डू प्रैक्टिस विथ नंबर्स. आफ्टर के अब हम नंबर्स के साथ प्रैक्टिस करते हैं. हियर इज द नंबर 6 एंड आफ्टर 6 मीन कि 6 के बाद में जब हम काउंटिंग करेंगे स्टूडेंट्स तो 6 के बाद में कौन सा नंबर आएगा आपको वो राइट करना होगा. सो काउंट विद मी. 1 2 3 4 5 6 7. सो नंबर शुड बी देयर 7. 6 आफ्टर 6 7. 13 1 3 13. यस, वेरी गुड. 1 4 14. सो द नेक्स्ट नंबर, और वी कैन से इट आफ्टर 13, 14. 1 4 14. 1 4 14. सो हियर इज द नंबर 19. आफ्टर 19 विच नंबर कम्स? यस, इट्स 2020. 2020. 2020. नेक्स्ट वन बिटवीन. बी ई टी W डबल ई एन बिटवीन. बिटवीन मीन्स स्टूडेंट्स बीच में. सो हेयर इज वन आइसक्रीम कोन एंड हेयर इज आइसक्रीम
In between both ice cream, there is the picture of Mickey Mouse. So students, between means बीच में, ice cream cone और ice cream cup के बीच में कौन सी पिक्चर है? Mickey Mouse. So we can say Mickey Mouse is between ice cream cup and ice cream cone. दोनों ice cream के between is Mickey Mouse. दोनों ice cream के बीच में कौन है? Mickey Mouse. We can denote it BETWWEN between. Between means beach me. Let's do with numbers. Now we will do it with numbers. Here is the number 9 and here is the number 11. So students, as you can see, the space is इन बिटवीन बोथ नंबर्स. दो नंबर्स के बीच में स्पेस है, तो दो नंबर के बीच में हमें नंबर ऐड करना है कि दोनों नंबर के बिटवीन कौन सा नंबर होता है. सो वी कैन काउंट 9, 10, 11. तो 9 और 11 के बीच में कौन सा नंबर हुआ? यस, 10. हियर इज द नंबर 1, 5, 50. And here is the number 1, 7, 17. So 15 or 17. Dono ke between kaun sa number hota hai students? 15, 16, 17. Very good. So the number should be 16. 1, 6, 16. 2, 4. 2 and 4 ke between mein kaun sa number hota hai students? 2, 3, 4. So 2 और 4 के बीच में कौन सा नंबर होता है? देखो 2, 3, 4. इस तरफ 2 है, इस तरफ 4 है, तो बीच में कौन सा नंबर होता है? मीन्स बिटवीन में 2, 3, 4. सो बिटवीन में कौन सा नंबर होगा? 3. यस, वेरी गुड. सो ओके स्टूडेंट्स, here we have done after, before and between. Next topic is comparison of numbers. Comparison of numbers means students, हम क्या करते हैं? हम numbers का comparison करते हैं. Means कोई number greatest है या कोई number smallest है, कोई number big है, small है, हम ये उसमें देखते हैं. So दिखाने के लिए, show करने के लिए, for showing this we use 3 type of sign. First one is greater than, less than and equal to. And here are the sign of greater than, less than and equal to. Very good. So it is the sign of greater than, it is the sign of less than, it is the sign of equal to. Greater than हम कब place करते students? जब हमें टू नंबर्स गिवन हो, व्हेन द टू नंबर्स आर गिवन, सो वी यूज द साइन ऑफ ग्रेटर दैन टुवर्ड्स टू द फर्स्ट नंबर. देखो, व्हेन टू नंबर्स आर गिवन एंड वी ऑलवेज मूव विद द फर्स्ट नंबर. अगर फर्स्ट नंबर बिग है तो हम ओपन माउथ करते हैं, अगर फर्स्ट नंबर स्मॉल है तो हम क्लोज माउथ शो करते हैं, दैट डिनोट्स लेस देन. और अगर दोनों साइड इक्वल है, बोथ साइड द नंबर आर इक्वल, so we use the sign of equal to. You will get it better by the examples of numbers. So let's do, first of all we will do greater than. Greater than means yes, bada means ki great hona, jo number great hota hai, greater than se bada. And it is the sign of greater than means open mouth. जो नंबर बिग होगा हम उसकी तरफ ओपन माउथ का साइन करेंगे. Here is the number 9. This side number 5. So students, as I have told you, कि आप always first number को judge करेंगे. Okay, always हम first number को judge करेंगे. If this number is big, if this number is greater, so we denote the sign of greater than. Or this number is small, so we denote a sign of less than.
So first of all, we will go only with greater than. So 9 and 5. आप देखेंगे फर्स्ट नंबर 9 इज बिग, 5 इज स्मॉल. 9 इज ग्रेटर देन 5. सो वी विल पुट अ साइन ऑफ ग्रेटर देन. 9 इज, और वी कैन से इट, 9 इज ग्रेटर देन 5. 9 5 से बिग है. इट्स 1 3 13. दिस साइड 1 1 11. सो विच नंबर इज बिग? आप ऑलवेज फर्स्ट नंबर को देखेंगे. सो 1 3 13 इज ग्रेटर देन 1 1 11. 13 बिग है, 11 स्मॉल है. सो वी विल पुट अ साइन ऑफ ग्रेटर देन लाइक दिस. ओके स्टूडेंट्स, टेक वन मोर एग्जांपल. इट्स 1 7 17, 1 1 11. सो विच नंबर इज बिग, 17 और 11? ये 17 इज ग्रेटर देन 11. सो वी विल पुट अ साइन ऑफ ग्रेटर देन. ग्रेटर देन का माउथ किस तरफ होगा? वेरी गुड, ऑलवेज टू द बिग नंबर. नेक्स्ट लेस देन, LESS, लेस, THAN देन, लेस देन. एंड इट्स द सिंबल ऑफ लेस देन, मीन्स क्लोज्ड माउथ साइन. ओके स्टूडेंट्स, हियर इज द नंबर 9. दिस साइड द नंबर इज 17. सो स्टूडेंट्स, एज आई हैव मेंशन दैट वी ऑलवेज वॉट द फर्स्ट नंबर, ऑलवेज सी द फर्स्ट नंबर. सो 9 इज लेस देन 17. 9 स्मॉल है, 17 बिग है. सो हम 9 की तरफ क्लोज्ड माउथ मीन्स दिस टाइप ऑफ साइन हम प्लेस करेंगे. ओके, इट इज द साइन ऑफ लेस देन. ये 9 स्मॉल है ना बेटा, तो 9 की तरफ हम क्लोज्ड माउथ का साइन पुट करेंगे. टेक वन मोर एग्जाम्पल. 1 0 10 एंड हेयर 1 1 11. सो विच नंबर इज स्मॉल, 10 और 11? यस, वेरी गुड बेटा. जो नंबर काउंटिंग करते हुए पहले आता है वो स्मॉल होता है, जो बाद में आएगा वो बिग होगा. तो जब हम काउंटिंग करते हैं तो 10 पहले आता है कि 11? यस, पहले 10 आता है ना. सो 10 इज लेस देन 11. वी विल पुट अ साइन ऑफ लेस देन. हियर इज द नंबर 7. दिस साइड 11. सो विच नंबर इज स्मॉल? यस, 7 इज स्मॉल देन 11. विल पुट अ साइन ऑफ लेस देन. नाउ यू विल से, मैम यू हैव टेकन 11 ऑल द टाइम, सो लेट्स टेक सम मोर एग्जाम्पल्स विथ डिफरेंट डिजिट्स. दिस साइड नंबर 1 6 16 एंड दिस साइड 2 0 20. सो विच नंबर इज स्मॉलर, विच नंबर इज स्मॉल? ये 16 इज लेस देन 20. 16 स्मॉल होता है बेटा, 20 बिग होता है. सो वी विल पुट अ साइन ऑफ लेस देन. नेक्स्ट 1 0 10 एंड 1 7 17. सो 10 इज लेस देन 17. वी विल पुट अ साइन ऑफ लेस देन. सो स्टूडेंट्स, वी हैव डन ग्रेटर देन, लेस देन. नाउ इट्स टाइम टू डू इक्वल टू. इट्स इक्वल टू एंड इट्स द साइन ऑफ इक्वल टू. दिस इज द सिंबल ऑफ इक्वल टू. दिस साइड नंबर इज 9. दिस साइड नंबर इज ऑल्सो 9. सो स्टूडेंट्स, एज आई हैव मेंशन दिस थिंग टू यू कि जब दोनों साइड, बोथ साइड द नंबर्स आर इक्वल, बोथ साइड द नंबर्स आर सेम, सो वी हैव टू पुट अ साइन ऑफ इक्वल टू. दिस टाइप ऑफ साइन वी हैव टू पुट देयर. जब दोनों तरफ इक्वल थिंग्स होंगी, इक्वल नंबर्स होंगे, सो वी हैव टू पुट अ साइन ऑफ इक्वल टू. सो हियर इज 9, दिस साइड इज ऑल्सो 9, सो वी विल पुट अ साइन ऑफ इक्वल टू. 17, दिस साइड इज ऑल्सो 17, सो वी शुड पुट अ साइन ऑफ इक्वल टू. वी विल डेफिनेटली पुट अ साइन ऑफ इक्वल टू.
11 11, both side the numbers are same, numbers are equal, so we will put a sign of equal to. Okay students, so I hope you all have got the things, greater than, less than, equal to. So now it's time to take homework, and your homework is to assignment 3. You have to do assignment number 3, that is here. Here's assignment number 3, chapter number 2. Question number 1, fill in the blanks by writing the numeral that comes before, after, between. You have to write the number that comes before, here, after, and here, between. Number 2, put the symbol greater than, less than, or equal to in the space. You have to put the symbol of greater than, less than, and equal to. Number 3, circle the greatest number. You have to circle the greatest number. Number 4, circle the smallest number. In this one, you have to circle the smallest number. So students, here I have done my lecture. If you have any kind of difficulty, so you can ask in the comment section. Tomorrow I will upload the solution of this assignment. You can cross check from there, and you have to do this assignment in your FAIR notebook. If you are not having your FAIR notebook right now, you can do in any notebook. So try to do, first of all, try to do in the FAIR notebook. Tomorrow I will update the homework solution. I will upload the homework solution, means I will upload the assignment solution. You can tell your answers from there. Okay students, again I am saying, if you find any kind of query, any kind of difficulty, so you can frequently ask in the comment section. I am eagerly waiting for your comments. So I hope you all will watch my video and will learn a lot. So thanks for watching. Bye bye. Take care.